अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे कि नई रेसिपीज़ आपको फ़ौरन मिल जाएं। आइए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू शिवाज किचन। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए बनाने जा रही हूँ गोल्डन टी। गोल्डन टी को इम्यून बूस्टिंग टी भी कहा जाता है। ये हमारी इम्यून सिस्टम को बहुत ही स्ट्रॉन्ग बना देती है। तो इसके लिए मैं आज आपसे रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। अगर आपको लगता है कि आपको फीवर है, कोल्ड है, नोज ब्लॉक हो रही है, तो उस टाइम पर इस टी को बना के पी लें। ये आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगी। तो चलिए इसे बनाते हैं। तो ये मैं पैन में ऐड कर रही हूँ 1.5 कप पानी, और बाकी की चीजें भी अभी इसमें ऐड कर लेंगे। ये मैंने 1.5 इंच का जिंजर का पीस लिया, इसके छोटे छोटे पीसेस कर लिए, जिससे ये अच्छे से पक जाए। इसे भी इसमें ऐड कर देंगे, और साथ ही में ऐड करेंगे इसमें ½ टीस्पून हल्दी पाउडर। ½ टीस्पून ऐड करी मैं। अगर आपको फ्रेश हल्दी मिल जाती है तो उसे ऐड कर दें, वो काफी अच्छी रहती है इसमें। और 3 से 4 काली मिर्च की मैंने 3 से 4 काली मिर्च ले ली है, उसे कूट लिया, उसे भी इसमें ऐड कर देते हैं। इसे हम पका लेंगे अच्छे से। मैंने इसमें 1.5 कप पानी ऐड किया है, तो यह करीब आधा रह जाए। करीब 6 से 7 मिनट तक इसे हम अच्छे से पका लेंगे। ये देखिए, ये अच्छे से पकने लगी है। इसी तरह से हमें इसे पका लेना है करीब 6 से 7 मिनट के लिए। अगर आपको थोड़ा भी फील हो रहा है कि कोल्ड के सिम्टम्स हैं आपको, तो आप ये चाय बना के पी लें, आपके लिए बहुत ही अच्छी रहेगी। तो इस रेसिपी को जरूर ट्राई करें आप अपने घर में, और इम्यूनिटी तो बढ़ती ही है। अगर आपको कोल्ड नहीं भी हो रहा है तो भी आप पिए, इम्यून सिस्टम बढ़ाने के लिए अपना। तो ये देखिए, इसे पकते हुए हो गए हैं करीब 7 मिनट। और अब मैं इसमें लेमन जूस ऐड कर रही हूँ। मैंने ½ लेमन लिया है, उसका जूस ऐड कर देंगे। ½ लेमन का मैं जूस ऐड करूंगी इसमें। और इसे इसलिए इतनी देर तक पकाते हैं जिससे कि जो अदरक डाली है उसके सारे जूसेस इसमें आ जाएं। ये देखिए, ½ लेमन का जूस मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब ये बिल्कुल तैयार है, इसे अब हम निकाल लेते हैं। तो ये देखिए, इसे मैं कप में निकाल लेती हूँ, और गर्मा गर्म ही इसे पिए गोल्डन टी को। आपको अगर थोड़े से भी सिम्टम्स लगते हैं कि आपको जुकाम हो रहा है, कोल्ड हो रहा है, नोज ब्लॉक हो रही है, कुछ भी है, तो आप गोल्डन टी बना के पिए, बहुत जल्दी सही हो जाएंगे। और अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ 1 टीस्पून हनी, शहद 1 टीस्पून ऐड करेंगे। अगर आपको और ज़्यादा ऐड करना है तो आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसमें ऐड कर लें। देखिए कितनी हेल्दी है, इसमें हनी है, जिंजर है, टर्मरिक है और लेमन है। और अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ कलौंजी, थोड़ी सी कलौंजी, ज़्यादा नहीं। अब देखिए कितनी हेल्दी टी बनी है गोल्डन टी। तो आप लोग इसे बनाएं, हेल्दी रहें, खुश रहें, और अपना इम्यून सिस्टम जो है स्ट्रॉन्ग करें। और देखते रहें मेरे चैनल को, साथ ही में मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, और मेरे वीडियोस को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करें। थैंक यू।